Hello everyone, this is Susil and right now you are watching TechTree YouTube channel. So today I am gonna to tell about how to solve laptop CPU fan loud noise problems and laptop heating problems after long times you using your system and your computers laptops face these problems. सो आने वाले हैं कि लैपटॉप के जो सीपीयू फ़ैन होता है जब बहुत ज़्यादा यूज़ कर लेते हैं और यूज़ करते घड़ी सीपीयू फ़ैन कभी कभी बहुत ज़्यादा नॉइस लोड करने लगता है, यानी कि नॉइस क्रिएट करने लगता है और बहुत ज़्यादा ख़राब आवाज़ निकालने लगता है, जैसे ऐसे करके कुछ इस प्रकार से आवाज़ निकालने लगता है। तो इसी प्रॉब्लम को आज हम सॉल्व करने वाले हैं। इसके लिए आप अपने साथ में एक स्क्रू ड्राइवर रख लीजिए। उसके बाद वीडियो स्टार्ट करता हूँ बस एक छोटा सा इंट्रो के साथ। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इस तरह के रेड कलर के बटन को दबा के आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले नोटिफिकेशन आप मिस न कर पाए और सबसे पहले देख पाए। तो अभी हम वीडियो लंबा होने के कारण इस पहले से स्क्रू सब खोल चुके हैं, ढीला कर चुके हैं। और यहाँ पे देखिए सीपीयू फैन का जो नॉट है उसको भी खोल दीजिए स्क्रू को। और खोलने के बाद हमें पहले इसको आसानी से यहाँ पे सावधानी से यहाँ से रिमूव करना है। और यहाँ पे देखिए ये जो पिन फंसा हुआ है इसको भी आप क्लिप खींच दीजिए। खींचने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं सीपीयू फैन कुछ इस प्रकार से है और इसके अंदर देखिए डस्ट कितना लगा हुआ है, देख सकते हैं यहाँ पे डस्ट कितना लगा हुआ है। तो इसको अभी हम साफ़ करेंगे। पहले इसको साइड में हम रख देते हैं और साइड में रखने के बाद यहाँ पे देखिए ये देखिए जाली टाइप के किस प्रकार से कितना बड़ा डस्ट का जला बना हुआ है, कुछ इस प्रकार से देख सकते हैं कितने कितना मतलब लेयर पतला लेयर है, मोटा लेयर है। और अभी कोई ब्रश ले लीजिए, पेंट ब्रश, और उसके सहायता से आप इसको देखिए क्या है कितना यहाँ पे धूल निकला है। साफ़ करने का ब्रश लगाने के बाद कुछ इस प्रकार से आप साफ़ कर दीजिए उसको। वीडियो लंबा हो जाएगा, इसके लिए हम साफ़ करके और फिर से हम वीडियो को प्ले करते हैं। तो फिलहाल मैं इसको अच्छा से क्लीन कर चुका हूँ, साफ़ कर चुका हूँ ब्रश के सहायता से। इसको भी मैं अपने हिसाब से साफ़ कर चुका हूँ और आप भी अपने हिसाब से साफ़ कर दीजिए। और साफ़ करने के बाद मैं इसको फिर से उसी तरह से असेंबल करता हूँ यहाँ पे। एंड अभी आप देख रहे हैं हमारे लैपटॉप ऑन है और एक ज़रा सा भी कूलिंग फैन से नॉइस नहीं आ रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं हम नज़दीक में भी ले जा रहे हैं कूलिंग फैन के। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ इधर इस साइड से कूलिंग फैन लगा हुआ है। देखिए इतना नज़दीक में भी ले गए लेकिन एक रत्ती भी नहीं, यहाँ से थोड़ा सा भी नॉइस नहीं आ रहा है।